अच्छा तो एक साहब की ना वो बीवी मैके गई थी। अब वो मैके गई नहीं तो शौहर घर पे अकेले थे, तो वो शौहर को चेक करने के लिए बीवी ने फोन किया, हेलो कहाँ हैं आप? मैं घर पे हूँ। घर पे चले किचन में जाके ग्राइंडर की आवाज़ सुनाए ग्राइंडर की आवाज़। वो गए किचन में, उन्होंने ग्राइंडर चलाया, हाँ बस ठीक है। वो बंद कर दिया। वो एक दिन दूसरे दिन अचानक बीवी पहुंच गई, तो तक बाहर ताला लगा हुआ है। तो पड़ोसी पूछी कहाँ गए? पहले पता नहीं, 2 दिन से ग्राइंडर लेकर सुबह ही सुबह निकल जाते।